आज मैंने पक्का इरादा कर लिया था कि सैम को मैंने अपने हाथ में बैठाना ही बैठाना। तो उसके लिए मैंने एक टॉवल लिया उसको, क्योंकि वो ग्लव्स होते हैं, ग्लव्स मेरे पास थे नहीं। मैंने टॉवल लिया, टॉवल को अपने ऊपर हाथ के ऊपर लपेट के तो सैम को पकड़ने की तैयारी शुरू कर दी मैंने। जैसे ही मैं उसके पास गया तो वो तो परेशान हो गया और वो उड़ के दूसरे कमरे में चला गया। और अल्लाह का शुक्र है मैंने पहले ही पंखे बंद कर दिए, वैसे मुझे पता था इसने उड़ना ही उड़ना है। तो मैंने पंखे बंद कर दिए थे, अंदर चला गया। अंदर जाके मैंने फिर उसको पकड़ लिया और वो बैठ गया मेरे हाथ पे। फिर मैंने उसके साथ काफ़ी खेला, मज़ा आया मुझे बहुत ज़्यादा। आप भी देखिए, एंजॉय कीजिए।